अठरा वर्षाखालील अल्पवयीन वाहनधारक व लायसन्स नसलेल्या अठरा वर्षावरील वाहनधारकांवर शहर वाहतूक शाखेच्या वतीने कारवाई करत तेरा वाहनधारकांकडून प्रत्येकी पाच हजार रुपयांचा दंड वसूल करण्यात आला आहे तसेच या अल्पवयीन वाहनधारकांच्या पालकांना बोलवत त्यांना वाहन न देण्याच्या कडक सूचना उपविभागीय पोलीस अधिकारी तथा सहाय्यक पोलीस अधीक्षक एस ऋषिकेश रेड्डी यांनी दिले आहे शहरात अठरा वर्षाखालील अल्पवयीन वाहनधारक रस्त्यावर वाहन चालवण्याचं प्रमाण वाढलं होतं त्यामुळे अपघाताच्या संख्येत देखील वाढ झाली होती वाहनधारक व इतर नागरिकांच्या जीवितास धोका निर्माण होऊ नये या प्रकारांना आळा बसण्यासाठीच शहर वाहतूक शाखेच्या वतीने विशेष मोहीम राबवत अल्पवयीन व लायसन्स नसलेल्या वाहनधारकांवर कारवाई केली जात आहे याप्रसंगी उपविभागीय पोलीस अधिकारी तथा सहाय्यक पोलीस अधीक्षक एस ऋषिकेश रेड्डी शहर वाहतूक शाखेचे सहाय्यक पोलीस निरीक्षक भूषण कोते शहर कर्मचारी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते हमने दूल्हे शहर में एक ट्रैफिक का अवेयरनेस ड्राइव हमें लिया है तो उसमें हमारा ये दो मेन उद्देश्य था एक उद्देश्य है कि जो अल्पवयी मुला है तो अंडर एटीन बच्चे है तो वो गाड़ी नहीं चलाना चाहिए एंड जो इवन नाइनटीन ईयर्स ट्वेंटी ईयर्स जो बच्चे है वो विदाउट तो लाइसेंस चलाता है बाइक्स तो उसके ऊपर तो हमने कल ऐसे एक ड्राइव लिया था तो उसमें हमने पंद्रह मोटर वाइकिल पकड़ा गया था तो उसमें चार लोग माइनर्स होता तो जो ग्यारह लोग हैं उसके पास बिना लाइसेंस थे सर सभी कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं तो हमने वो ग्यारह लोगों के ऊपर हमने पाँच हजार रुपये का दंड डाला है एंड फिर इसके बाद हमने उसको पेरेंट्स को भी इधर बुलाया है पेरेंट्स को भी एक अवेयरनेस दिया है कि ऐसे नहीं होना चाहिए नेक्स्ट टाइम ऐसे हो गया तो आपके ऊपर भी कुछ ना कुछ कार्रवाई होंगे तो हमने ये कार्रवाई पूरा एसपी सर की मार्गदर्शन के आधार किया है तो अभी ये ऐसा कार्रवाई हम धन्यवाद प्रतिनिधि सुनील निकम माझा महाराष्ट्र न्यूज धुड़े